दोस्त है, ये करते हैं दोस्त, ये जहर बोलते हैं, गेमें खेलना सिखाते हैं। मेरा आइडिया था बस वो। जा रही हूँ मैं 3 हफ्ते में, लॉन्ग डिस्टेंस हो जाएगा हमारा। अरे मुझे पता तो होना चाहिए कि चाहे कुछ भी हो जाए तू मेरे साथ खड़ा रहेगा। तो मुझसे पूछती ना, मैं बताता तेरे को। ड्रेस लाल पहनी है काली, ये मुझसे पूछती है। पैरों में फ्लैट्स पहने हैं हील, ये मुझसे पूछती है। और इतनी बड़ी चीज हमारी रिलेशनशिप की, ये बताएंगे है कौन ये? दोस्त है मेरे दोस्त, तमीज से बात कर ले इनसे तू। चल के आराम से बात करते हैं ना, सॉर्ट हो जाएगा सब। दोस्त है ना तेरे, तू ना अपने दोस्तों के साथ ही रहे। तेरे मेरे बीच में जो भी तनाव है ना, सब खत्म। वो तो था तेरे याद में